I was reading an interview of a very, very successful Indian in India. Now globally, of course. He was asked, what does money hold for you? How much importance do you give to money? And he said, I don't give any importance to money because my father taught me, if your happiness is conditioned to come through money, you'll be really very unhappy. So money doesn't hold any importance for me. Why are you working? He said, for upliftment of our country. When I open up a mill or any work, I become reason for somebody's job. And when they work, they make money. When they make money, the country becomes stronger. And with that money, we can do so much. But my happiness doesn't come from money. Money is an asset, true. But money cannot be objective of my life. Now this is coming from a person who is the top-notch businessman of India. Mukesh Ambani. Dhan se, kar, kothi, makan, paise, asset se, aapke andar ki garibi thodi chhip si jati. Bas farak itna hi. Par kai baar jab bahar bahut zyada ho jata hai, to andar ki garibi aur zor se dikhti. You write with the white chalk on a black board. You don't write white chalk on a white board. If you use a white board, then you use a black pen. Bhitar utarne se hi iska utar mil sakta hai. Par jeevan nischay hi agar ek vishad se bhara hua hai, ek aah se bhara hua hai, एक कमी का एहसास हो रहा है तो मैं ये समझती हूँ ये एक बहुत अच्छी बात है ये आ जाए आप में इसी के लिए तो मैं बात करती रहती हूँ तुमसे और ये भी देखती हूँ कि कितने ढीठ हो तुम क्योंकि जन्मों जन्मों की ये कंडीशनिंग है ना मन की मन उससे बाहर नहीं आना चाहता भागो भागो पैसे कमाओ क्यों सब कमा रहे हैं इसलिए हम भी कमा रहे हैं पैसा बुरी चीज नहीं है बिल्कुल बुरी चीज नहीं पर सिर्फ पैसे से तुम्हें शांति हो जाएगी अब जो जो तो अभी कमाया नहीं है व्यक्ति तो वो सोचता है जी ऐसा तो हमें लगता है कि जिनके पास होता है वो बड़े खुश होते हैं बड़े प्रसन्न बड़ी मौज होती है उनकी प्रॉब्लम ये है कि फॉल्स गोल्स आर गिवन बाय सोसाइटी टू यू एंड यू आर डिफाइंड बाय दोज अकम्प्लिशमेंट्स विच समबडी एल्स हैज डिजाइंड फॉर यू So you have given your remote control to somebody. My question is it your life or somebody's life? That somebody too has their own life, but they love to be a leech onto you and they suck up your life out. And they say, sacrifice, sacrifice, sacrifice. Everybody does it, you do too. तुम जानना चाहोगे ना उस नौजवान का क्या हुआ जिसको बुद्ध ने कहा कि सिर्फ 7 ही दिन बचे दोपहर जब भिक्षा के बाद बुद्ध वापिस लौटे तो उसने आते ही प्रणाम किया और कहा बुद्धदेव क्या मुझे परिव्राजक बनाएंगे मुझे प्रवज्ञा दे दीजिए आप मुझे ध्यान में उतरना सिखा दीजिए मैं कैसे उतरूं क्योंकि अब ना ये बैलगाड़ियाँ न बैलगाड़ियों में रखा सामान न जोड़ा हुआ धन न परिवार मुझे ये दिख गया है जब 7 दिन में भी छूटना है तो मैं अभी छोड़ता हूँ उसको पर जो मुझे चाहिए
ये जो संतरास, ये जो दुख, ये जो शोक, ये जो झटका आपने मुझे दे दिया है, मैं इसको ठीक करना चाहता हूं। वो भी सन्यासी हो गए। और बुद्ध के हजारों भिक्षुओं में एक वो भी जुड़ गए। बुद्ध का यही स्वभाव भी था और ऐसा वो करते भी थे। पर सन्यास का अर्थ ये आवश्यक नहीं है, क्योंकि समय बदल गया है कि आप कहे कि वैसा ही डिटो हमें भी क्या करना पड़ेगा। नहीं, वो उसकी बात थी और उस समय की बात थी। आज के समय में, आज के परिप्रेक्ष्य में अगर हम चीज़ों को देखते हैं, तो मैं उसका ये अर्थ करूँगी कि आपकी प्रायोरिटी ये हो जाए, आपकी ये प्रायोरिटी हो जाए कि इसके पहले मौत तुम्हें ले जावे, तुम अपना काम कर चुके हो। एंड फॉर दैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव राइट बैलेंस एंड राइट डेडिकेशन टू योर साधना, गिविंग टाइम टू योर सेल्फ, बीइंग विद योर सेल्फ, नोइंग योर ओन माइंड, understanding the problems and the negativities of your own mind. End of the day, hum akele hi hain. Aur kya hum apne us akelepan mein shant, ekagra aur sukhi hain ya nahi hain? Kya hum apne aap ko jante hain ya nahi jante? Baat to sirf itni si hai. Simran, how should we forget the past in order to move on with self-confidence? Past is already gone. What else can you do? Can Simran bring back her body when Simran was 10 years old? Now Simran is how old? Huh? Ah, sweet 17. Can you be 13 years old back again? Can you be 2-year-old girl with 2 ponytails again? No, with pink ribbons? No. जो बीत जाए उसी को हम पास्ट कहते हैं, और जो बीत चुका है उसको हम वापिस नहीं ला सकते हैं। लेकिन मन इतना पागल है, वो बीते को याद करता रहता है। और खास करके प्रॉब्लम क्या है, हम अगेन, किसी ने कहा झूठ नहीं बोलना चाहिए, बच्चे झूठ बोलते हैं, शरारती बच्चे झूठ बोलते, नहीं तो मार पड़ती है, तो वो मार के डर से बचने के लिए झूठ बोलते हैं। I am not endorsing that you should lie, but I am saying when you were a child, there is a possibility you might lie. Sri Krishna lied. Maya mori, main nahi makhan khayo. Muh pe makhan laga hai, sare dost khade, kapdon ke upar makhan laga hai, haathon pe laga hai, muh ke andar makhan pada hai, aur phir bhi keh rahe main nahi makhan khayo. Par kya Sri Krishna ko kabhi ye ऐसा लगा कि ओ मैं तो बड़े झूठ बोल दिए, ये तो मैंने बड़ा गलत काम कर दिया, अब मैं क्या करूं, मेरा कोई विश्वास नहीं करेगा? बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि जब तुम अकर्ता होकर जीते हो तो किसी भी कर्म की मैल तुम्हें छूती नहीं। कृष्ण को हम भगवान इसलिए ही कहते हैं कि वो एक स्थित प्रज्ञ महायोगी है, जिसे अपना स्वरूप कभी भूला ही नहीं। इसलिए वो खेले तो, झूठ बोले तो, लड़े तो, षड्यंत्र करे तो, राजनीति करे तो, उसमें अपना, उसको कोई नफा नुकसान का चिंता ही नहीं। यहां तलक कि जब उनकी अपनी संतानें आपस में लड़ लड़ के मर रही थी, कृष्ण तब भी मुस्कुरा रहे थे।
तब भी वो एक वृक्ष तले बैठे, कहते हैं कि कमर को पीठ को एक पेड़ के साथ टेक लगाए हुए, बायां पांव खड़ा नीचे, दाहिनी टांग उसके ऊपर चढ़ा के और शांत होके तमाशा देख रहे हैं, जब उनके अपने बच्चे आपस में एक दूसरे को मार रहे थे और वो दृष्टा होकर साक्षी होकर के देख रहे हैं, न रो रहे हैं न दुखी हो रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो ये जानते ही थे कि जो लीला शुरू करी है वो खत्म भी तो होगी, अपने सामने शुरू करी और अपने ही सामने खत्म भी कर दी। जब दूसरे तुम्हें कहते ना ये गलत है तो गलत गलत लगता है, जैसे बच्चा पड़ोसी के बगीचे से जाके आम तोड़ता है, कभी तोड़ा है आम? किया क्या तूने बेटा? Actually, sometimes be good, do good, be good, do good works very bad. Childhood means mischievousness. Childhood means being innovative to do certain things. And sometimes what you tell the child not to do, the child will do. But some decent children don't do, good children don't do. But well, I was not a decent good child then. So I have so many stories for that. I can give you one story. हमारे पड़ोस में शादी थी और हमारे ही घर में फ्रिज था और किसी के घर फ्रिज था नहीं, तो उन्होंने अपनी पार्टी के लिए अपनी आइसक्रीम हमारे फ्रिज में स्टॉक करी, तो सारा फ्रिज खाली करा के तो उन्होंने आइसक्रीम टिका, पार्टी थी उनकी रात को, दोपहर में आइसक्रीम आ गई, रखते हुए देख ली, हमारे लिए तो मतलब भगवान की अपरम अपार कृपा, कहा इतना सा कप आइसक्रीम का खाने को मिले और कहा फ्रिज इज लोडेड। पर एक बुद्ध की तरह शांत एक कोने में बैठ के देखते रहे। फिर उनके पार्टी का वो जो भी होता है ना, शादी का है काम, तो बड़े सब चले गए टू डू द थिंग्स, रस्में और जो भी कुछ है, और फ्रिज और मैं और मेरे साथ मेरे दो और दो तीन थे और दोस्त भी, बहन भी थी एक बड़ी वाली, वो भी साथ में, तो इतनी सी खाने में क्या पता चलेगा। मतलब वो ब्रिक्स थे एक्चुअली, आइसक्रीम ब्रिक्स, तो इतनी सी ले लेंगे तो क्या फर्क पड़ेगा। तो फ्रिज खोलें इतनी ले लें, फ्रिज खोलें इतनी ले लें, फ्रिज खोलें इतनी ले लें, फ्रिज, और फिर क्या हुआ, लाइट चली गई, लाइट चली गई तो हम बच गए, क्योंकि अब कोई जान ही नहीं सकता क्योंकि वो पिघल गई, सो वी वर टोटली सेव्ड, वी वर एब्सोल्युटली सेव्ड। किसी को शंका कैसे होगी, वो ब्रिक तो कटी कटी दिख जाती है, वैसे ही पिघल गई है। और पर ये बिल्कुल सच बात है कि आज अगर कोई मुझे कहे पिस्ता आइसक्रीम खाओ तो नहीं खा सकती, क्योंकि तब खा ली बहुत सारी और इतनी कही आज नहीं खा सकते। आज तुम हंस रहे हो, आज हम हंस रहे हैं, पर अगर पकड़े जाते तो मैया मोरी मैंने आइसक्रीम खाए हो कहना पड़ता है ना, क्योंकि वैसे ही पिघल गई तो पता तो चलता नहीं। बट स्टिल जो बच्चे को सिर्फ यह दिखता है कि मीठा है और उसको खाना है खा लेता है, तेरा मेरा वो नहीं समझता, नहीं समझता। छोटा बच्चा बिल्कुल, अब दो तीन चार साल का बच्चा हो, जो गोदी उठा ले उसी के संग चला जाएगा। हाँ, भूख लगने पर मां को याद करेगा, पर खेल रहा हो तो जो ले जाए वही उसी के साथ चला जाता, जो खिला दे खा लेगा, जहां बैठा दो बैठ, ये नहीं कहेगा ये गंदा है ये साफ है या ये या वो, नो इफ्स एंड बट्स, एवरीथिंग इज ऑल गुड फॉर द चाइल्ड। पर फिर धीरे धीरे हम उसे कहते ये ठीक नहीं किया तुमने, वो ठीक नहीं किया तुमने, एंड समटाइम्स आवर पेरेंट्स एंड समटाइम्स आवर ओन टीचर्स कैन बी रियली क्रूअल ऑन टू अस, दे डोंट अंडरस्टैंड नॉट एवरी चाइल्ड इज बॉर्न आइंस्टाइन, some will be foolish children also,
Somebody might have a leaky memory, some will have sharp memory, and everybody is different. But he said, uske 90% aaye, tere kyun nahi aaye? Ab wo 90% lane ke liye bachcha phir nakal marane ki sochta hai. Ye bachcha phir koi shortcut dhoondta hai. Gaon dehat mein to wo keh rahe the, सरकारी स्कूल के एक टीचर थे वो मुझे कह रहे कहते जब हमारे इम्तिहान होते हैं ना तो उन दिनों में बच्चे घर से साग ले आ रहे हैं मैडम ये ले लो कहेंगे कुछ नहीं पर वो इतना सारा साग बांध के लिए हमारे खेत में लगे थे कोई गन्ना ला रहा है कोई दूध ला रहा है कोई घी ला रहा है कोई मक्खन ला रहा है तो फिर लिबरल मार्किंग हो जाएगी मार्क्स अच्छे दे देंगे और कई बार जैसे जिसमें बाहर के टीचर्स इन्वॉल्व हो तो बोले हम लोग बाहर के टीचर को भी कहते थे देखो भी हमारा रिजल्ट खराब ना करना सबको पास कर दो तो बोले 33% पे करे 35 पे करे दे विल पास एवरी चाइल्ड दूसरे कहते हैं ये गलत ये ठीक नहीं किया ये नहीं ठीक किया तुमने वो गलत किया हम ये नहीं समझते कि जब कोई बच्चा गलत काम करे तो उसके साथ एक आपका सहानुभूति का रिश्ता होना चाहिए उसकी कमजोरी क्या है वो समझना चाहिए उस पर उंगली नहीं उठानी चाहिए पर क्या है हमारे आसपास लोग उंगली उठा देते दो मिनट ये जो उंगली उठती है ना सेल्फ कॉन्फिडेंस को वो मारती है और छोटे बच्चे के लिए टीनेजर के लिए दूसरे क्या कहते वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये इंपॉर्टेंस भी हम नहीं दिए फिर जब दूसरे उंगली उठाते हैं जैसे कोई रोज कह लीजिए सिमरन तू ना अच्छी नहीं दिखती सिमरन तू ना तेरी हैंड राइटिंग ठीक नहीं है सिमरन तुम्हारी ना यूनिफॉर्म प्रेस नहीं है ये बात टीचर्स बराबर दो महीने तीन महीने हर तीसरे चौथे दिन तुम्हें कहते रहे तो बस हो जाएगा काम कि मुझे तो अकल ही नहीं द राइट वे इज That never denounce your own child, never denounce your student, never put your student down. Even when the child fails, or the child lies, or child does something wrong, sit with the child, talk to the child, and forgive and forget. Attitude ye hona chahiye. Par jab aisa nahi hota, to bahut takleef deti. अब दूसरे अगर समझदार नहीं हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम भी समझदार ना हों तो हम समझदार हुए उसके लिए सिंपल रूल फॉरगिव एंड फॉरगेट फॉरगिव योरसेल्फ फॉर डूइंग वट एवर वी यू डिड रॉन्ग वट एवर मिस्टेक हैपन्स देखिए जिंदा हैं तो कुछ करेंगे भी जिंदा हैं कुछ करेंगे तो कुछ गलत होगा कुछ सही भी होगा हाँ जिस दिन मर जाते हैं उस दिन कुछ नहीं होता ना गलत सही तो कुछ हो रहा है तो जीवित होने की पहचान है ना कोई और समझे नहीं समझे हमें पहले खुद को समझ लेना चाहिए जब दूसरे कहते ना ये ठीक है या ये गलत है तो कभी कभी हमारा मन विद्रोह करता है कि कैसे क्यों और फिर कोई साइड डोर ढूंढता है पकड़े जाने पे फिर वो कहते तुमने ये गलत किया You are guilty, they punish, and we don't like that. Nobody likes punishment. Nobody likes that you are being cornered. We are so afraid that sometimes this fear goes deep down in our own subconscious, and that is where the self-confidence is gone. But I believe if you don't know what the self is, how will you have confidence of self? At the moment you don't know who you are, what you know is a little bit about your mind, So you can say, my mind doesn't have a confidence. You shouldn't say, I don't have self-confidence. तो मन कमजोर पड़ जाता है तो मन दुखी हो जाता है बाकी जी रहे हैं कुछ गलत होगा कुछ सही होगा और फिर करके ही समझ लगती है जैसे आज मेरे पास बहुत सारे पत्र आए कि लोग हमसे झूठ बोलते हैं लोग हमें धोखा देते हैं हम क्या करें प्रश्न ये है आपके प्रश्न का उत्तर ये है कि उसमें मैं भी क्या कर सकती हूं
how can I be responsible for your friends and family if they lie to you? What can I do in that? I can do nothing. I can only say accept it. कि ऐसे ही है अब आपकी दोस्ती किनके साथ है उन्हीं के साथ रिश्तेदारी कहाँ है उन्हीं के साथ आप मुझे ये पूछो कि मैं झूठ ना बोलूं उसके लिए मैं क्या करूं मैं फिर कुछ सलाह दे सकती हूं अब आप कह रहे हो मेरे रिश्तेदार मुझसे झूठ बोलते डाइवोर्स योर रिश्तेदार ऐसे लोगों से मत संबंध रखो ऐसे लोगों से मत दोस्ती रखो अब आपको लो जी ऐसे थोड़ी होता है तो वही तो मैं कह रही हूं ना ऐसे थोड़ी होता है मजाक की बात है हमारे एक परिचित बैठे थे तो वो थोड़ा अपने घर की बात लेके आ गए कि ऐसा हुआ नंद ने ऐसा किया उसने ये किया और बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं उनके साथ बुरा हो रहा था तो मुझे कहते क्या करें क्या करें क्या करें मैं कह देखो आपका व्हाट्सएप ग्रुप बना है कहते हाँ मैं अब वो सारे लोग उसमें हैं बोले हाँ मैं अपना फ़ोन दे एक मिनट से पहले सारा काम मैं कर दूंगी मैं फ़ोन तेरा मैसेज ऑब्वियसली तेरा किसने टाइप किया ये थोड़ी वो जान सकते हम बहुत प्यार से कुछ ऐसा लिख देंगे कि उसके बाद वो तुम्हें कभी दिखाई नहीं देंगे कहती ऐसे थोड़ी होता है मैं तो फिर इतनी देर से जो तू बकवास मुझे सुना रही है तो ऐसे भी थोड़ी होता है ना वाई शुड आई लिसन टू योर क्रैप वाई आर यू आस्किंग मी बिकॉज यू डोंट यू नो यू कैंट डेयर टू डू व्हाट आई विल आस्क यू टू डू वाणी में एक पंक्ति आती पुत्र कलित्तर ग्रस्त के फासा होण न देई राम के दासा पुत्र कलित्र माने पुत्र से संबंधित जितना भी व्यवहार है ये आपके जीवन में इतना उलझनों को ले आएगा ये तुम्हें राम की भक्ति नहीं करने देगा ये राम का दास नहीं बनने देगा कभी मम्मी नाराज कभी चाची नाराज कभी बुआ नाराज कभी फुफ्फड़ ये फुफ्फड़ वर्ड ऐसा है ना जैसे कुक्कड़ फुफ्फड़ है ना फुफ्फड़ पहले ही फूला पड़ा है वो तो और अड़ा अड़ गया फूला प्लस अड़ा इज फुफ्फड़ बोले फुफ्फड़ जी नाराज हो गए मैं तो नाराज ही रहने दो ना भला हुआ था हम तुमसे छूटे राम दिलाया सुख क्या दिक्कत है उसमें अरे आपका क्या है इनके बगैर भी नहीं रह सकते हो इनके साथ भी नहीं रह सकते हो फिर हमसे पूछते हो क्या करें मेरा उत्तर है मैं भी क्या करूं दैट्स नॉट माई प्रॉब्लम एट ऑल आई होप एक दिन ये आपके लिए भी प्रॉब्लम ना हो एक दिन आप भी कहो क्या परवाह नहीं नाराज है तो चलो कोई नहीं अच्छी बात है एक कह रहे थे जी हमारे ना कोई मर गया है और जून का महीना बड़ी गर्मी थी तो कहते हैं लो भाई ये भी कोई टाइम सी मरन था मतलब देखना तो चाहिए जून में ही मर गए हैं ये अब जून में आए आए बोले सिर सड़ गया तो पनल अब बोले अब शमशान घाट जाओ इतनी गर्मी प्यास लगेगी इतनी गर्मी लगेगी और 6 घंटे बैठ के कहती ऊपर से रोना भी पड़ेगा मैं हे भगवान तुम्हें इतनी तकलीफ हो रही तो मत जाओ कह रही ऐसे थोड़ी होता है हम उनके नहीं जाएंगे तो हमारे कौन है तो हम उनके जाएंगे तो कल वो हमारे आएंगे इसलिए जाना पड़ रहा है तो संसारियों का कुछ नहीं हो सकता वो किसी के फोन आया तेरी चाची सास मर गई तो जैसे ही फोन रखा ना तुरंत अपने टेलर को जल्दी से एक व्हाइट सूट चिकन वाला सिल के भेज वो कह रहा मैडम इतनी जल्दी कैसे ले मेरी चाची सास मर गई तू कह रहा कैसे वो डिजाइनर बनना चाहिए और जल्दी भेज क्योंकि मुझे शाम को निकलना ये है आपकी दुनियादारी अब आप पूछते हो जी क्या करें लोग झूठ बोलते हैं मेरे पास एक ही जवाब है
जिनकी संगत आपको प्यारी है उनका झूठ भी सहन करिए, उनके सच भी सहन करिए। अच्छा जी, ये पूरा स्कूल के बच्चियों का ग्रुप है आया है आज। स्कूल इज फ्रॉम रेवाड़ी। लेट्स सी, आई विल टेक द नेम्स। रीना, जस्ट रेज योर हैंड बेटा एंड आई कैन जस्ट वॉन्ट टू सी योर फेसेस, ओके? रीना एंड देन श्रुति, राहुल, शगुन, आकांक्षा, इति। थैंक यू फॉर गिविंग अस दिस टेक्निक कॉल योग निद्रा एंड वी वर सो प्लीज्ड टू बी शावर्ड विद योर प्रोफाउंड नॉलेज एंड लर्न सो मेनी न्यू एंड रेयर थिंग्स। After November, our teacher has started Yog Nidra classes for whole batch, sometimes even on Sundays and holidays, and we do it at home too. Every student has their great experiences. Few common changes has been derived by doing Yog Nidra, which are as follows. Our concentration level increased, reduction in aggression, understanding level has increased, and we are comparatively more happy than before. We have great optimistic changes coming, which we see in Zina, as her academic performance has increased, was not able to concentrate, now she is doing it, the Yog Nidra, in concentrating much better. Shruti ka bhi life perspective has changed. She smiles all the time and tries to adjust in every situation. And Rahul is, again, concentration level increased. Used to argue with my parents, now I don't and try to understand them. Wow, great, good for you, baby, very good. My personality is changing by adding good traits and expression has increased. Earlier, I was not able to express myself.